नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल साहू मेडिकल गांव में। आज मैं आपको टस्क्यू DX सिरप के बारे में जानकारी दूंगा कि खांसी का बहुत ही बेस्ट दवाई है टस्क्यू DX सिरप। खांसी सामान्यतः दो प्रकार की होती है, सूखी खांसी, दूसरी है गीली खांसी। अन्य प्रकार की भी खांसी होती है। जिस प्रकार की खांसी में कौन सी दवाई दी जाती है, यदि किसी व्यक्ति को ड्राई कफ होता है तो उसे मुख्यतः प्रयोग में लाया जाता है वो है डेक्स्ट्रोमेथार्फन। डेक्स्ट्रोमेथार्फन बहुत ही ज़्यादा प्रयोग में लाई जाती है यह दवाई। जबकि आप ड्राई कफ के लिए सिरप खरीदेंगे, जब भी आप सिरप खरीदेंगे उसमें डेक्स्ट्रोमेथार्फन ज़रूर मिलेगा। ये ब्रांड नेम है टस्क्यू DX सिरप, डॉक्टरों द्वारा दी जाती है। आप टस्क्यू DX में इसका कंटेंट देखिए कितना mg मिला हुआ है। डेक्स्ट्रोमेथार्फन 15 mg, क्लोरोफेनामाइल 2 mg, फेनालेफ्रिन 5 mg। अब ये शुगर फ्री सिरप है टस्क्यू DX ड्राई कफ। ठीक है, अब आगे इसे कौन सी कंपनी बनाती है, इसको मैन्युफैक्चर करने वाली कंपनी का नाम है ब्लू क्रॉस लेबोरेटरीज़ प्राइवेट लिमिटेड। अब इसका MRP 105 रुपये हो गया, पहले कम था। काफ़ी अच्छी दवाई है, डॉक्टरों का मनपसंद टस्क्यू DX दवाई। ये हर मेडिकल स्टोर में आसानी से मिल जाएगी। आपको इसको 10 ml सुबह शाम लेना है और बच्चों का डोज अलग रहता है। अब इसका साइड इफ़ेक्ट है पेट में दर्द और नींद आना, ये इसका कॉमन साइड इफ़ेक्ट देखा गया है। अब इसके बाद में हम आपको आगे की वीडियो में कफ वाली जो खांसी है उसके बारे में वीडियो बनाएंगे। तो आज के लिए इतना ही। तो आज का वीडियो में ये जानकारी आपको कैसे लगी, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।